ये आप देख सकते हैं सामने चश्मे का पानी बह रहा है और आज बहुत सख्त गर्मी है और मेरे साथ जो आए हैं नमूने वो नहा रहे हैं। ये आप सामने देख सकते हैं मेरे साथ आए हैं निसार भाई, नोमी भाई, मोहसिन भाई, तीनों किस तरह नहा रहे हैं ये चेक करें जी। कैसा फील हो रहा है? थोड़ा सा ऊंचा बोलना है, ऊंचा बोलना है। कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत मजा आ रहा है। बहुत ठंडा पानी है, पानी ठंडा है, एंजॉय कर बहुत रहे हैं। एंजॉय कर रहे हैं। ठंडा पानी है, ऊंचा बोले थोड़ा। बहुत ठंडा पानी है, बहुत एंजॉय कर रहे हैं। ये तो आपके चेहरों से मैं देख सकता हूँ, पढ़ सकता हूँ आपके इम्प्रेशन जो हैं। आ जाएं भाईजान आप भी अंदर। नोमी भाई बहुत शुक्रिया हमें इस जगह पे लेके आने का। बहुत शुक्रिया नोमी भाई जो आप हमें इस जगह पे ले आए। बहुत खूबसूरत जगह है, बहुत प्यारी जगह है, क्योंकि आज गर्मी बहुत ज़्यादा है तो पानी बहुत ठंडा है, हम बहुत एंजॉय कर रहे हैं। ये आप लोग हमारे चेहरे से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम कितना एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे। बहुत मज़े की जगह, आप भी आएँ और यहाँ एंजॉय करें। शुक्रिया।